ढाबे वाला इन द हाउस बेबी। आई एम वापस विद न्यू नेकी दा नून काट के। इधर मैं गुरु नस डिगा होता हूँ, 16 वर्ष डुडू मैच खेल रहा होता हूँ। इधर एक पापा की परी और एक पापा का परा डिगा होता है। पापा की परी मेरे आगे आगे नस रही होती है तो मैं छरे वाली बंदूक से इसको स्प्रे देता हूँ, पर कोई बुलेट इसको ठुकती नहीं। फिर ये पापा की परी उड़ के सीधा कोठे पे पहुंच जाती है। मैं इधर टीटो पार्टियां कर रहा होता हूँ, टीटो पार्टियां अल मशहूर टीपीपी। ये पापा की परी मुझे लाभ रही होती है, जिंदगी पहली कुड़ी है जड़ी मैनू लाभ रही है। छरे वाली बंदूक की इस्त्री वाली आंख खोलता हूँ और इस पापा की परी को नॉक दे देता हूँ। इस्त्री वाली आंख अल मशहूर आनंद साइट। जैसे ही मैं